हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर पूनम और आप देख रहे हो मेरा चैनल स्माइल ओपनली विद डॉक्टर पूनम। आज हम लोग टीथ ग्राइंडिंग के बारे में बात करेंगे। रात में जो दांत पीसने की आदत होती है वो किन कारणों की वजह से होती है और उसका ट्रीटमेंट क्या है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अब स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। ये जो टीथ ग्राइंडिंग की हैबिट होती है, दांत पीसने की हैबिट होती है, वो बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको खुद ही पता नहीं होता कि वो रात में दांत पीसते हैं क्या। नींद में दांत पीसते कड़कड़ा की आवाज़ आती है तो उनके जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं वही उनको बताते हैं कि आप रात को दांत पीसते हो। तो अगर आपके मतलब आप अकेले सो रहे हो और आपको पता नहीं है कि मैं दांत पीसता हूँ या नहीं, तो इसके सिम्टम्स क्या होते हैं। जब आप सुबह जगते हो तो अगर आपने रात में रात में आप दांत पीसते हो, रात में दांत पीसने की आदत हैबिट है आपको, तो आपके सर भारी रहेगा और आपके जो है यानी जबड़े में दर्द रहेगा और दांतों में से खट्टापन सा महसूस होएगा, अलग सी फीलिंग रहेगी और टेस्ट में भी प्रॉब्लम होएगी आपके। तो ये सिम्टम्स होते हैं रात में दांत पीसने के। अगर आपको ऐसा कोई भी सिम्टम्स नज़र आ रहा है, अगर आप रात में दांत पीसते हो, अगर आपको रात में दांत पीसने की हैबिट है, तो आप नियरेस्ट डेंटिस्ट को एक बार चेक करवा सकते हैं और इसका ट्रीटमेंट शुरू करवा सकते हैं। वैसे दांत पीसना कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है। बहुत सारे लोग दांत पीसते हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि कोई मेजर प्रॉब्लम हो जाएगी, बट इससे आपके दांत घिसने लग जाते हैं। ठंडा गर्म घिसने की वजह से जो एनिमल की जो लेयर होती है वो ख़त्म हो जाती है और वो जब एनिमल घिस जाता है कि डेंटिन एक्सपोज हो जाता है और डेंटिन एक्सपोज होने के बाद ठंडा गर्म लगना, दांत में दर्द रहना, चीसे चलना ये शुरू हो जाता है, जिससे खाने में भी दिक्कत होती है, पानी पीने में भी दिक्कत होती है और कहीं भी हवा लगती है तो उससे भी प्रॉब्लम होती है। तो दांत है वो घिस जाते हैं। तो इसका जो ट्रीटमेंट है फिर आपको रूट कैनाल ट्रीटमेंट करवाना पड़ सकता है, कोई भी मतलब मेजर ट्रीटमेंट करवाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप स्टार्ट में ही इस पे ध्यान दे लोगे, थोड़ा बहुत अगर आपके दांत पीसने की हैबिट और हल्का हल्का एनिमल घिसा है तो आप उसका ट्रीटमेंट पहले ही ले लीजिए, तो ये प्रॉब्लम आपके नहीं आएगी। अब ये जानते हैं कि दांत पीसने के रीज़न क्या होते हैं। दांत पीसने के जो मेन रीज़न होता है वो एक तो ये होता है कि अगर आपको किसी चीज़ से टेंशन है, कोई भी चीज़ आपके माइंड में है, बोधरेशन है, टेंशन है, आप बहुत ज़्यादा सोचते हो, तो इसकी वजह से आप अगर रात में सोओगे तो आपके दांत ऑटोमेटिकली आप दांत पीसने लग जाओगे। और दूसरा रीज़न एक ये है कि अगर आप मतलब आपको नींद कम आती है, स्लीप एपनिया है, तो इस वजह से भी आप दांत पीस सकते हैं। बच्चों में ये जो दांत पीसने की हैबिट होती है वो नॉर्मल होती है, क्योंकि स्टार्ट में बहुत सारे बच्चे जैसे उनके टीथ इरप्ट होते हैं वैसे वो टीथ ग्राइंडिंग करते हैं, तो उनके लिए वो नॉर्मल होता है। धीरे धीरे जैसे परमानेंट इरप्शन हो जाता है तो उनका हैबिट अपने आप नेचुरल ही ख़त्म हो जाती है। लेकिन अगर बड़ों में ये हैबिट रहती है तो ये उनके दांतों के लिए नुकसानदायक होती है। तो दांत पीसने का एक रीज़न हेरिडिटरी भी हो सकता है, यानी आनुवंशिक भी रीज़न हो सकता है। अगर आपके पेरेंट्स में किसी को हैबिट थी दांत पीसने की तो आप में भी ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र हो सकती है। तो अगर आप रात में दांत पीसते हो तो इसका सबसे अच्छा ट्रीटमेंट ये है कि आप नाइट गार्ड यूज़ कीजिए। आप अपने नियरेस्ट डेंटिस्ट के पास जाइए, उनको चेकअप करवाइए। वो आप बहुत स्लोली और अच्छे से आपको चेक करेंगे और उसके बाद आपको नाइट गार्ड लगाने की एडवाइस देंगे और वो आपके दांतों का नाप लेंगे, मेज़रमेंट लेके उसको लैब में भेज के आपके नाइट गार्ड बनवा देंगे। अगर आप रात को सोने से पहले दांतों में नाइट गार्ड लगा के सोओगे तो आपके दांत है वो अगर बाइट भी होंगे तो इनेमल नहीं घिसेगा, जिससे आपके दांत स्वस्थ रहेंगे, आपके दांतों में कोई प्रॉब्लम नहीं होएगी। तो आपको रात को नाइट गार्ड यूज़ ज़रूर करना चाहिए। और अगर आपको किसी प्रॉब्लम की वजह से
माइंड में कोई टेंशन है या कोई भी प्रॉब्लम है, उसकी वजह से अगर आप दांत पीसते हो तो सबसे पहले आप काउंसलिंग करवाइए। आप आपको किस चीज़ से प्रॉब्लम हो रही है उसका सॉल्यूशन कीजिए, क्योंकि वो सॉल्यूशन करोगे तो आप ऑटोमेटिकली दांत पीसने की हैबिट है वो कम हो जाएगी। और दूसरा, अगर आप बहुत ज़्यादा शराब पी रहे हो, अल्कोहल या फिर अल्कोहल ले रहे हो, चॉकलेट्स बहुत ज़्यादा खा रहे हो, कॉफ़ी का सेवन कर रहे हो रात को, तो इसकी वजह से भी आपको दांत पीसने की हैबिट हो सकती है। तो इनको आपको अवॉइड करना है, जितना हो सके उनको उतना कम यूज़ करना है, ताकि आपके ये प्रॉब्लम ना हो। तो अगर आप अगर दांत पीसते हो या आपकी फैमिली में किसी को भी ब्रैक्सिज्म या फिर टीथ ग्राइंडिंग की हैबिट है, तो आपके लिए वीडियो ज़रूर बेनिफिशियल है। आप इस वीडियो को देखिए, शेयर कीजिए, और अगर किसी को प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन कीजिए। तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। थैंक यू।